अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जावेद हुसैन रेस्पिरेटरी थेरेपिस्ट एकेडमी की तरफ से। आज मैं आपको बताऊंगा कि हैमिल्टन G5 का वेंटिलेटर और हैमिल्टन C2 के वेंटिलेटर या हैमिल्टन के किसी भी वेंटिलेटर या BPL इलाइज़ा 300 वेंटिलेटर के अंदर जो आपको डायनामिक लंग शो हो रही है, जिसमें राइट लंग आपको नज़र आ रहा है, लेफ़्ट लंग नज़र आ रहा है, ब्रोंका है, ब्रोंक्योस जो आपको नज़र आ रही हैं। इसके अंदर जो है, जब हमारा मरीज़ वेंटिलेट हो रहा होता है तो डार्क पिंक कलर ये ट्रेकिया और ब्रोंकाई और ब्रोंक्योस के अंदर जो है डार्क पिंक कलर बन जाता है। जब हमारा मरीज़ वेंटिलेट नहीं होता तो यही यानी ट्रेकिया, ब्रोंकाई और ब्रोंक्योस इसके अंदर जो कलर बन जाती है वो ब्लैकिश बन जाती है। जब इसके अंदर यानी ट्रेकिया, ब्रोंकाई और ब्रोंक्योस के अंदर बिल्कुल ये रेड बन जाती हैं, मतलब ये जो जैसे है कि आपको सामने जो नज़र आ रही हैं ये रेड बन गई हैं, तो इट मीन्स पेशेंट को इन बेतहाशा सीक्रेशन है। और इसके अलावा आपके सामने जो आपको नज़र आ रही है आर इंस्पायरेटरी, नॉर्मली ये 15 तक होता है, 15 तक होता है। आपके सामने जो 57 नज़र आ रहा है, इट मीन्स ये बढ़ा हुआ है, तो पेशेंट को सक्शनिंग की नीड है। इसके अलावा पेशेंट के पीक प्रेशर भी बड़े होंगे। तो इससे आपको ये शो हो रहा है कि आपके ब्रोंक्योस में, आपके एयरवेज में बहुत सारे सीक्रेशंस है, पेशेंट को सक्शनिंग की नीड है। ये जब रेड कलर बन जाता है तो आपको इस चीज़ से शो होता है कि आपको सीक्रेशंस की नीड, सक्शनिंग की नीड होती है।